हेलो दोस्तों, आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ एक ट्राइपॉड की, जो कि मैंने क्लब फैक्ट्री से 1 रुपीज़ में मंगाया है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये एक अंदर पॉलीथीन में रैप कराया है। देखिए, एक तो मोबाइल होल्डर निकला है इसमें मोबाइल फिट हो जाता है। उसके बाद एक ट्राइपॉड, इसकी बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक सी है। मुझे तो 1 रुपए में ही मिला है, तो उसके क्या कहने हैं इसके। अगर अब इसमें एक स्टैंड भी मिला है। मैं आने वाली वीडियो में इसकी फुल रिव्यू दूंगा, ये मोबाइल को होल्ड कर सकता है या नहीं। तो अब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक और कमेंट करना ना भूलिए कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई या नहीं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।